नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम अतीत। आज 15 जनवरी है और आज का दिन अगर हम बिहार के दृष्टिकोण से देखें तो यह एक बहुत बड़ी दुर्घटना के साथ जुड़ा है। 15 जनवरी 1934 को एक महाभूकंप आया था जिसने हजारों जिंदगियों को कुछ पल में ही तबाह कर दिया था। कैसे जमीन से 20-20 फुट ऊंचे पानी के फव्वारे निकल रहे थे, कैसे जमीन फट रहा था। आज कहानी उसी प्रलयकारी भूकंप के बारे में, लेकिन उससे पहले आपको भारतीय थल सेना दिवस की यानी कि इंडियन आर्मी डे की हार्दिक शुभकामनाएं। आपको यह भी बता देते हैं कि आखिर 15 जनवरी को ही आर्मी डे क्यों मनाया जाता है। दरअसल आज ही के दिन 15 जनवरी 1949 में फील्ड मार्शल के.एम. करियप्पा ने जनरल फ्रांसिस बूचर से भारतीय सेना की कमान को लिया था। भारतीय सेना का गठन ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1776 में कोलकाता में किया था। आजादी के बाद जनरल के.एम. करियप्पा ने जिस दिन कमान संभाली उसी दिन को हम आर्मी डे के नाम से मनाते हैं। के.एम. करियप्पा पहले ऐसे भारतीय ऑफिसर थे जिन्हें फील्ड मार्शल की रैंक दी गई थी। आज के दिन हम अपने जवानों की वीरता और उनकी कुर्बानी को याद करते हैं। एक बार फिर आपको भारतीय थल सेना दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। अब बात करते हैं 1934 में 15 जनवरी के दिन आए प्रलयकारी भूकंप के बारे में, जिसने पूरे बिहार को तबाह कर दिया था। 15 जनवरी 1934 का दिन था। दोपहर के 2 बज चुके थे। सब कुछ सामान्य था। रोज की तरह लोग अपने अपने दैनिक कार्यों को कर रहे थे। 2:13 का वक्त था जब लोगों को एहसास हुआ कि जमीन हिल रही है। कुछ लोग समझ पाए तो बाकी अभी समझने की कोशिश कर रहे थे। लोग कहते हैं कि जमीन के अंदर से भयानक तरह की आवाज आ रही थी। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट में उस समय के अनुभवों का जिक्र किया गया है। जमीन ऐसा लग रहा था कि खुद लहर मार रही है। देश के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने अपनी आत्मकथा में इस भूकंप का जिक्र किया है। उन्होंने लिखा है कि भूकंप के कई दिन पहले से वे अस्पताल में भर्ती थे। उस समय डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को पुलिस ने गिरफ्तार कर रखा था। मतलब कि राजेंद्र प्रसाद एक कैदी के तौर पर अस्पताल में इलाज करा रहे थे। उन्हें बांकीपुर जेल में रखा गया था, जहां से उन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती किया गया। राजेंद्र प्रसाद ने अपनी किताब में लिखा है कि जिस वक्त भूकंप आया वह चारपाई पर लेटे हुए थे। उन्हें लगा कि चारपाई हिल रही है। फिर जब उन्होंने इधर उधर देखा तो मकान के दरवाजे और जंगले हिल रहे थे। जंगले का मतलब वहां की खिड़की। उन्होंने लिखा है कि उन्हें ऐसा लगा कि कमजोरी के कारण उन्हें चक्कर आ रही है। तभी अचानक भौजाई ने चिल्लाकर कहा कि धरती डोल रही है। जैसे ही उनके कानों में यह शब्द पड़े, वे चारपाई से उतरकर दौड़ते हुए बाहर मैदान में भागे। उन्होंने जिक्र किया है कि धरती इतनी जोर से हिल रही थी कि एक जगह पर खड़ा रहना भी कठिन था। इसके साथ ही उन्होंने एक भयानक गड़गड़ाहट का भी जिक्र किया है, जिसके बारे में उन्होंने लिखा है कि सैकड़ों रेलगाड़ियों के एक साथ चलने के बराबर आवाज हो रही थी। कुछ इसी तरह के आवाज का जिक्र उस समय के हर लोग कर रहे थे। धरती के अंदर से अजीब तरह की गड़गड़ाहट सुनाई दे रही थी। राजेंद्र प्रसाद ने अपनी आत्मकथा में आगे लिखा है कि उनके सामने ही नजदीक में खड़ा 2 मंजिला मकान नीचे गिर गया, लेकिन गड़गड़ाहट इतनी तेज थी कि मकान गिरने की आवाज बहुत कम सुनाई दी। चारों तरफ केवल धूल उड़ा, जिसे देखकर समझ में आया कि मकान गिरा है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने जिस तरह की आवाज का जिक्र किया है, कुछ ऐसा ही जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट में भी लिखा गया है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट में जिक्र है कि इस भूकंप के झटके 2.5 से 5 मिनट तक महसूस किए गए थे। अलग अलग लोगों ने इस भूकंप को लेकर अलग अलग अनुभव बताया था, जिसे जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने अपनी रिपोर्ट में शामिल किया। कुछ लोगों के झटके के साथ साथ जहाज के उड़ने जैसी आवाज सुनाई दे रही थी, तो कुछ लोग उसे ट्रेन जैसी आवाज बता रहे थे। कई लोगों ने अपने अनुभवों का बाद में जिक्र किया। ऐसे ही एक व्यक्ति ने बताया है कि उस समय वे छोटे थे। अचानक से कुछ अजीब आवाज सुनाई देने लगी। मां ने तुरंत उन्हें गोद में उठाकर भागना शुरू कर दिया। हर जगह की जमीन फट रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे उसी के नीचे से इतनी तेज गड़गड़ाहट हो रही है। मां ने अपने गोद में लेकर गांव के एक ऊंचे जगह पर आश्रय लिया। वहीं गांव भर के लोग अपनी जान बचाने के लिए भाग कर आए थे। अभी भी इक्का दुक्का लोग उस भूकंप को महसूस करने वाले जीवित हैं। आधिकारिक रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज्यादा मौत दरभंगा जिले में हुई थी। वहां 1839 लोगों की मौत हुई थी। मुजफ्फरपुर में 1583 लोगों की मौत हुई थी। मुंगेर में 1260 लोगों की मौत हुई थी। आधिकारिक रिपोर्ट के मुताबिक पूरे बिहार में मौत का आंकड़ा 7253 था। बिहार के साथ साथ नेपाल भी इस भूकंप के चपेट में था। वहां भी 4000 से ज्यादा लोगों की जान गई थी।
हालांकि इसका कोई सही आंकड़ा मौजूद नहीं है। शुरुआती दौर में भूकंप का केंद्र भारत नेपाल सीमा को माना गया, लेकिन बाद में पता चला कि इसका केंद्र पूर्वी नेपाल में माउंट एवरेस्ट से करीब 10 किलोमीटर दक्षिण है। इस भूकंप का असर बिहार के अलावा संयुक्त प्रांत, जो अब उत्तर प्रदेश के रूप में जाना जाता है, बंगाल, मुंबई, दार्जिलिंग तक महसूस किए गए थे। वो भूकंप इतना प्रलयकारी था कि जगह जगह जमीन के फटने से पानी और बालू निकल रहा था। कई जगहों पर धरती के अंदर से फटी जमीन से 20-20 फीट ऊंचे पानी को आसमान की तरफ उठते देखा गया था। जमीन के अंदर से जो पानी निकला था वो गर्म था। रिपोर्ट में बताया गया कि जितनी लोगों की मौत मकानों के गिरने से नहीं हुई, उससे ज्यादा लोगों की मौत धरती के फटने से हुई थी। भूकंप को रिक्टर स्केल पर 8.4 की तीव्रता वाला मापा गया था। आज भी बिहार के 38 जिलों में से 8 जिले जोन 5 में हैं, 22 जिले जोन 4 में, 8 जिले जोन 3 में हैं। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं फिर अतीत के अगले भाग में किसी नई कहानी के साथ। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़ी है सौम्या राठी और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।